jedhudha kan nuti har'a waliin ilaallu. Afaan Hindiirraa gara afaan Oromootti hiikeeti kan inni isinitti himu. Innis kunoo akkasii. हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं सिर्फ आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक नई और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ईमो एप्लीकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बने Hubannoo barbaachisan akkasiin yoo kaffeetamte YouTube kiyyaallee subscribe fi like gochuun irraanfatina. Amma kallattiimaan gara dhimmaa asitti isin fide. इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली अपने ईमो एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। erga imo keenya seenne gajjallaas tuttu पर क्लिक करना होगा। sarara sadii तो आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर ईमो अकाउंट नोटिफिकेशन फंक्शन प्राइवेसी, आपको प्राइवेसी पर क्लिक करना है। प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर लास्ट सीन दिखा रहा है, तो आपको इसी पर क्लिक करना और आप देख सकते हैं एवरीवन अगर रहेगा तो कोई भी आपका लास्ट सीन ऑनलाइन देख सकता है। अगर माई कॉन्टैक्ट मेरा देखिए, माई कॉन्टैक्ट पर जो मेरे कॉन्टैक्ट में मेरे कॉल लिस्ट में है वही लोग मेरा ऑनलाइन देख सकते हैं, मेरा लास्ट सीन देख सकते हैं। अगर हम नोबडी पर क्लिक कर देंगे तो कोई भी हमारा ऑनलाइन जब भी मैं ऑनलाइन रहेंगे कोई भी हमारा देख नहीं पाएगा कि कब ऑनलाइन थे, या जब आप ट्वीट कर देंगे ईमो तो तभी आपको नहीं दिखाएगा कि कितने बजे ऑनलाइन थे। तो आपको सिंपली नोबडी पर क्लिक कर देना है। ये हमारा हो चुका है। अब आपको अगर ऑनलाइन रहेंगे किसी से चैट करेंगे तो आपको नहीं दिखाएगा कि कब ऑनलाइन थे, कैसे ऑनलाइन थे। ये तो ऐसे ही होता है कि ऑनलाइन रह के भी सबको ऑफलाइन कैसे दिखेगा। दोस्तों